एक दिन गांव में एक भयानक काला सांडा घुस आया। वह पागलों की तरह कच्चे घरों को अपने बड़े सींगों से तोड़ने लगा। लोग डर के मारे इधर उधर भागने लगे। पूरे गांव में दहशत फैल गई। तभी अचानक एक बहादुर किसान सामने आया जो डटकर सांडे का सामना करने लगा। दोनों के बीच जबरदस्त मुकाबला हुआ, लेकिन सांडा किसान को बहुत परेशान करता रहा। किसान ने हिम्मत नहीं हारी और आखिरकार उसने सांडे को काबू में कर लिया और उसकी गर्दन में रस्सी डाल दी। जब गांव वालों ने देखा कि सांडा अब नियंत्रण में है, तो सब मिलकर आए और उसकी रस्सी खींचते हुए उसे एक बड़े पेड़ से बांध दिया। अंत में गांव के सभी लोग खुशी खुशी किसान का धन्यवाद करते हैं।